अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नवी वीडियो के नाल थोक दिखाने पैप फीटर के नाल पैप लगा पर रस्ते को गुजरता पे। ये देखो सी जहाँ सारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, सारे चैनल को सब्सक्राइब करें तो नवे वीडियो दिखो से इंशाल्लाह देखो ना। ये देखो इनके थले रेडी खड़ा के जुगाड़ लई दे पाकिस्तानी। ये चेक करो, इनके देखो एक प्लास्टिक वाला पैप है। ये देखो ये थले कोई देखो थले है कोई पखी थले पाए किया हीटर उत्ते पाए किया। ये देखो ट्रेवी पीटर है डीजल पे चलता है।